कटहल की ऐसी स्वादिष्ट सब्जी जो खाए इसके स्वाद का दीवाना हो जाए। इसके लिए मैंने 500 ग्राम कटहल लिया है, इस तरह से क्यूब्स में काट लिया है। अब थोड़े से खड़े मसाले लेंगे, 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 3 मीडियम साइज का प्याज। अब हम कटहल को थोड़ा सा बॉयल करेंगे, इसमें 1 चुटकी नमक हल्दी डाल देना है और इसे 1 मिनट के लिए बॉयल करना है। अब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे, तो सबसे पहले प्रेशर कुकर में तेल डालेंगे, इसमें खड़े मसाले डाल करके थोड़ा सा भून लेंगे। अब डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे भी भून लेंगे। अब प्याज डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल के इसे थोड़ा सा भून लेना है। अब हम मसाला रेडी करेंगे, 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला, लाल मिर्च पाउडर और एक चिकन या मटन मसाला डाल करके थोड़ा सा पानी डाल करके भून लेना है। प्याज भी सॉफ्ट हो चुका है, मसाला डाल करके इसे 2 से 3 मिनट भूनेंगे। अब हम कटहल को फ्राई करेंगे, पानी से निकालें और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें।